तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम टू वे डाइवर्टर फिटिंग करने जा रहे हैं। टू वे डाइवर्टर फिटिंग प्लस वॉल हैंग फिटिंग, चेयर ब्रैकेट फिटिंग। तो आज हमने ये मार्किंग की और तोड़ फोड़, ग्राइंडर मारकर तोड़ फोड़ कर डाली। ये इसी प्रकार का ड्राइविंग था। मेजरमेंट लेके अच्छे से कर दिया फिटिंग चालू हो गई। फिटिंग भी ऐसे वैसे नहीं की जा सकती, अच्छे से करना पड़ती। फिटिंग हो गई। अभी फिटिंग के दौरान कहीं लीकेज ना हो, इसकी खास करके अभी आज हम ब्रिक्स वर्क एंड डबल टॉप गोटाई करने जा रहे हैं। तो इसी प्रकार हमने माल बना लिया, मसाला बना दिया। इधर ब्रिक्स वर्क हो गया है, अभी फिटिंग हो गई है, अभी पॉइंट सेट हो गए, अभी डबल आईपीएस हो गया। ये इसी प्रकार से अभी हम चेयर ब्रैकेट और अगली तैयारी के लिए शुरू हो रहे हैं। ये चेयर ब्रैकेट सेट हो गया है, अभी हम इसको प्लास्टर करेंगे। टाइल चिपके इसलिए खिले ये वो करेंगे, खिला मार के डिज़ाइन कर देंगे। ये ऐसे प्रकार का चेयर ब्रैकेट तैयार हो चुका है। अभी हम पूरी टेस्टिंग करेंगे, कहीं लीकेज तो नहीं है, वो देखेंगे। बहुत साफ सफाई से और अच्छे तरीके से फिटिंग करना पड़ती, वरना लीकेज का प्रॉब्लम आता है। अभी हम प्रेशर पंप के पास जाएंगे और प्रेशर देंगे। प्रेशर ज़्यादा देना चाहिए ताकि लीकेज जल्दी से जल्द पता चलेंगे। ये हम प्रेशर देने जा रहे हैं। अभी प्रेशर 0 है, अभी 0 से प्रेशर 10 पे देना है अपने। 10 मतलब 100 आता प्रेशर। कुछ वक्त के बाद प्रेशर चढ़ चुका है और देखिए इसी प्रकार प्रेशर अप हो गया है।